आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास है यहाँ पर जियो फोन नेक्स्ट और यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रही है कि मैसेज आने पर आपको यहाँ पर साउंड नहीं आता है, यानी कि मैसेज आने पर आपके फ़ोन से यहाँ पर जो मैसेज नोटिफिकेशन का साउंड आता है वो यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं जिससे कि मैसेज आने पर आपको साउंड आ जाएगा, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा और एक ऑप्शन आपको नीचे मिलेगा साउंड ऑप्शन पर क्लिक करिए। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा और यहाँ पर आपको चेक करना है, अगर आपका रिंग एंड नोटिफिकेशन वॉल्यूम इस टाइप से कम है तो आप यहाँ पर इसे इंक्रीज कर दीजिए कुछ इस टाइप से। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करिए और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस पर क्लिक करिए। उसके बाद डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपका नन सेलेक्ट होगा, यानी कि इस टाइप से यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपका ऊपर नन सेलेक्ट होगा, तो इनमें से कोई साउंड सेलेक्ट करिए। उसके बाद ओके बटन पर क्लिक कर दीजिए। ओके करने पर यानी कि आपका नन सेलेक्ट होगा यहाँ पर, तो कोई नोटिफिकेशन साउंड सेलेक्ट करके ओके करिए और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, आपको नोटिफिकेशन का साउंड आने लग जाएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।